इंडिया में अक्सर बारिश की वजह से क्रिकेट मैच डिले हो जाते हैं, कैंसिल हो जाते हैं या फिर ओवर्स कम कर दिए जाते हैं। देखो, ये नुकसान बीसीसीआई और ब्रॉडकास्टर्स का है, लेकिन अगर बीसीसीआई एक छोटा सा इन्वेंशन कर दे तो ये नुकसान फायदे में बदल सकता है। जब बारिश होती है तो पूरे ग्राउंड पर कवर्स ही कवर्स नजर आते हैं। इसी दौरान अगर इन्हीं खाली कवर्स के ऊपर कोई बड़ी एडवर्टाइजमेंट बनी हुई हो, जैसे बाउंड्री लाइन के साइड में डिजिटली एडवर्टाइजमेंट्स रन करते हैं और ये एडवर्टाइजमेंट कवर के ऊपर टाइम टू टाइम बदलते रहें, तो सोचो कितना पैसा बनेगा। क्योंकि आपको पता ही है कि जब तक मैच चालू नहीं होता तो सभी लोग टीवी के जरिए या फिर स्टेडियम में डायरेक्ट इन कवर्स के ऊपर ही नजर गड़ा के रखते हैं कि ये कब हटेंगे।